अलहमदिल्ला रबिलमीन वसला तो वसलाम अला रसूल करीम रमज़ान मुबारक का महीना है और पहला आश्रा चल रहा है उसकी दुआ याद रखें अल्लामर हमना बिरहमतिका का यार हमर ऐ रहम फरमाने वाले अपनी रहमतों के तो फैल हम सब पर रहम फरमा आमीन अल्लाह सुबहना तै ने एक जगह फरमाया मन सदा फ़ाइन नमा यह तदील नफसे जिसने हिदायत पाई उसने अपने लिए हिदायत पाई उसने अपना ही भला किया यहाँ ये यह बात करने का मकसद ये है कि हम रमज़ान के हवाले से जो बात कर रहे हैं जो अल्लाह की नमतें अल्लाह के सवाब अल्लाह ने जो जजा बताई है कुरान रमजान में उसका जो जिक्र कर रहे हैं उसका मतलब और मकसद यही है कि हम अपने नेक आमाल में इजाफ़ा कर सकें अपने हिदायत के रास्ते को रोशन कर सकें एक रिवायत में आता है अल्लाह सुबहाना तैाल ने फरमाया रूए ज़मीन पर रहने वाले तमाम इंसान अगर नेकी के बुलंद तरीन दर्जे पर पहुंच जाए यानी जैसा कोई अल्लाह को जो नेकी मतलूब है उसके बुलंद तरीन दर्जे पर पहुँच अल्लाह अल्लाबह व तै कहते हैं मेरी बुजुर्गी और मेरी इज़्ज़त में इतना सा भी इजाफा नहीं हो सकता ये तो हमारी ये नें हमारे रोज़े हमारे ये तमाम इबादत ये अल्लाह को इसका कोई फ़ायदा नहीं है मेरे अज़ीज़ों मेरे बुजुर्गों ये उसने हमें पैदा किया और हमें ये इनामात देकर ख़ुद कहा कि ये इनामात हासिल भी करो और अजर भी पाओ ना तो यही हाल रमज़ान का है जो अल्लाह ने हमें रमज़ान अतः फरमाया इसमें अंदाज़ा लगाएँ अल्लाह के नबी सलाम की एक रिवायत आती है कि एक फ़र्ज़ अगर अदा करोगे सत्तर फराइज के बराबर सत्तर फ़र्ज़ों के बराबर उसका सवाब है आपने आज अगर फ़जर की नमाज़ ईशा की नमाज़ मगरिब की नमाज जमात से पढ़ी है वो एक नमाज सत्तर नमाजों के बराबर है और फरमाया कि नफिल और सुन्नत जो तो दो सुन्नत चार सुन्नत दो नफिल हम पढ़ते हैं इनका सवाब फर्जों के बराबर हो जाता है अल्लाह पर अंदाजा लगाइए ये, ये नेमत ये इनाम सिर्फ इसलिए हैं कि हम करने वाले बन जाएंगे ना गौर करें जरा ध्यान दें इस बात पर इस रमज़ान में जितनी कोशिश हो चुके मस्जिद में जाकर घर में फ़र्ज़ नमाज भी पढ़ने की कोशिश करें एक नमाज़ का सवाब सत्तर नमाजों के बराबर में है और जो सुन्नतें हैं वो नवाफिल हैं वो भी अदा करें ताकि ये फ़राइज़ के बराबर फ़र्जों के बराबर अल्लाह तो अल्लाह सुबहाना हुआ इन्हें काउंट करेगा इन्हें गिनेगा क़ुरान में अल्लाह ने फरमाया कि मैं ये पसंद करता हूँ कि मेरे बंदे मेरे शुक्रगुजार बने अल्लाह अल्लाह ताला ने फरमाया मुझे अच्छा लगता है मैंने तुम्हें पैदा किया है पैदा करके जमीन पर भेजा अपने दीन का रास्ता दिखाया ये दीन का रास्ता बताना हमारी जिम्मेदारी थी वो हमने दिखा बताया तुम्हें मगर उसके बाद हम ये पसंद करते हैं अल्लाह ने फरमाया मैं ये पसंद करता हूं कि मेरे बंदे शुक्र करने वाले बने ना दूसरी जगह फरमाया वला इन शकर तुम लाजिद रखू वला इन शकर तुम लाजिद रखू और अग ये तो दे तो हम ही रहे हैं हम ही देने वाले हैं मगर जब तुम शुक्र गुजार बंदे बन जाते हो तो हम तुमको फिर और देते हैं और से मुराद और इज्जत है और नेकी हैं दीन पर और चलना है अल्लाह के और इनामात हैं उसकी रहमतें हैं इस और की कोई लिमिट नहीं है मगर फरमाया शुक्र करने वाले बनो तुम ना तो याद रखिए रमज़ान का महीना है इसमें छोटी छोटी बातें ही याद दिला रहे हैं कि जो भी सुने उस दिन का वजीफ़ा बना लें उसको ना जो भी बातें ये पांचवा दर्श है हमारा रमज़ान के पहले अशरे का इसमें हम ये छोटी छोटी बातें बता रहे हैं इसमें जो कुछ भी ज़िक्र किया है उस पर आप और हम सब अमल करने की कोशिश करें अल्लाह ताला इस माह मुबारक में मुझे आपको हमारे घर वालों को बीवी बच्चों को दोस्त यारों तमाम मुसलमान भाइयों को ज़्यादा से ज़्यादा इबादतें करने की नमाज़ें पढ़ने की रोज़े रखने की तरावियाँ पढ़ने की कलाम पाक पढ़ने की ज़िक्र अस्कार करने की असगफार करने की तोफ़ीकता फरमाए ये रहमत और बरक़तों वाला महीना है अयाम माद गिनती के चंद दिन है। याद रखिए बहुत बड़ी लाटरी है ये अल्लाह ने फरमाया इन चंद दिनों ही में तुम मुतकी बन सकते हो हम सब कोशिश करें आओ मिलकर कोशिश करें कि इस गिनती के चंद दिनों में हम तखबा हासिल कर सकें और सारी उम्र उस तखबे के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारें वमा अलै बलाग व आखिर व दावाना रब्बिल आलमीन